वेलकम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे न्यू ब्लॉग में, जो कि बहुत ही छोटा सा है। तो ये देखिए, आज है सावन का आखिरी सोमवार और दिन के 2:30 बज रहे हैं। और ये देखिए, हमारे रायबरेली सिटी में झमाझम बारिश शुरू हो गई है। भोले बाबा आज बहुत ही प्रसन्न हैं। और देखिए, दिन का मौसम 2:30 बजे के आसपास का कितना सुहावना हो गया है और जैसे धुंध सी छाई हुई है और बहुत ही तेज़ झमाझम बारिश हो रही है। तो मैंने सोचा लाइए ये छोटा सा वीडियो आप लोग के साथ शेयर करती हूँ बना करके। तो ये देखिए आप लोग, कितना सुहावना मौसम, ठंडी ठंडी हवा चल रही है और तेज़ बारिश हो रही है। आप लोगों में से किन किन के यहाँ आज सावन के सोमवार के दिन पानी बरस रहा है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये देखिए, थोड़ी देर पहले बहुत ज़्यादा उमस थी, बहुत ही गर्मी थी और 2:30 बजते ही देखिए आप लोग, तेज़ बारिश शुरू हो गई है। मैंने कहा चलिए थोड़ा सा आप लोगों को भी दिखाती हूँ अपने सिटी रायबरेली की बारिश। और ये देखिए मौसम कितना सुहावना है, बादल में थोड़ी सी हल्की सी धुंध भी दिख रही है। तो देखिए आप लोग, भोले बाबा आज बहुत ही प्रसन्न हैं, सावन का अंतिम सोमवार। और ये देखिए बादलों को, देखिए कितना धुंध और कितने काले घने छाए हुए हैं और सच में मौसम बहुत सुहाना हो गया। तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों के साथ एक छोटा सा ब्लॉग बनाती हुई। देखिए बारिश के बाद का जल भराव, मेरे घर के आगे एकदम पानी भर गया है, कहीं निकलना भी मुश्किल है, 1-2 लोग फिसल के गिर भी गए। मुझे बारिश के बाद का यही सीन नहीं अच्छा लगता। बारिश तो अच्छी लगती है, मौसम भी ठंडा हो जाता है। तो चलिए मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर आप लोग को मेरा ये ब्लॉग पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए सभी को थैंक यू। राधे राधे, जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।